तो इस पर्टिकुलर वीडियो में आज हम प्रॉपर जानकारी देने वाले हैं। अगर आप हॉटस्टार को में IPL या कोई भी चीज़ ऑनलाइन अगर देखते हैं, उसमें साउंड का प्रॉब्लम देखने को मिलता है, तो उस साउंड का प्रॉब्लम को किस तरह से आप फिक्स कर सकते हैं, इस पर्टिकुलर वीडियो में हम जानने वाले हैं। देन इसके लिए आपको वीडियो को लास्ट तक देखना पड़ेगा, तभी तो आपको समझ में आएगा। तो मैं फिलहाल वोट कर देता हूँ, प्राइवेसी के कारण मतलब कॉपीराइट की वजह से मैं इसे वोट करता हूँ। तो इसे वोट करने के बाद आपको क्या करना पड़ेगा, सिंपली आपको यहाँ पर एक सेटिंग का आइकन आपको देखने को मिल जाएगा। देन कुछ इस तरह से आपको सेटिंग का आइकन यहाँ पर देखने को मिलेगा। थोड़ा स्किप कर देते हैं, ये ऐड आ गया है। तो ऐड को स्किप करने के बाद आपको इसे हम वोट किए हुए हैं, तो आपको इसे वोट ही करने से आपको दिखाई नहीं देगा, उसके लिए माफ़ी चाहते हैं। तो देन उसके बाद आपको क्या करना पड़ेगा, एक सेटिंग का आइकन देखने को मिल रहा होगा। सेटिंग का आइकन पर आपको करना है क्लिक करने के बाद आपको सेटिंग्स के आइकन पर क्लिक करने के बाद आपको रिपोर्ट एंड इशू पर करना है क्लिक करने के बाद आपको सिंपली जाना है वीडियो प्रॉब्लम नहीं साउंड प्रॉब्लम पर करना है क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर ओके कर देना। ओके करने के बाद रिपोर्ट कर देना है। रिपोर्ट करने के बाद आपको मोबाइल के सेटिंग्स को ओपन करना है। ओपन करने के बाद आपको क्या करना पड़ेगा, मोबाइल के सेटिंग्स में चले जाना है। ऐप मैनेजर को सर्च कर लेना है, आपको मोड सेटिंग में देखने को मिल जाएगा। ऐप मैनेजर में जाना है। ऐप मैनेजर में जाने के बाद आपको इसमें हॉटस्टार को सर्च कर लेना है। तो देन ये मेरा रहा हॉटस्टार। तो मैं ही अपने हॉटस्टार पर आया। हॉटस्टार पर आने के बाद आपको क्या करना पड़ेगा, इसे फॉर स्टॉप करना है। फॉर स्टॉप करने के बाद आपको सिंपली फॉर स्टॉप करना है। स्टोरेज पे जाना है। स्टोरेज पे जाने के बाद क्लियर कैसे करके और बैक करके इसे पावर बटन प्रेस करना है। आपको प्रेस करने के बाद आपको क्या करना पड़ेगा, इसे रिबूट कर देना है फ़ोन को। तब आपका प्रॉब्लम 100% सोल्यूशन मिल जाएगा। अगर दोस्तों वीडियो इन्फॉर्मेटिव और नॉलेजेबल लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को हिट कीजिएगा। तब तक के लिए टाटा बाय।